हाय दोस्तों। आज हमारे पास ये बोलेरो पावर प्लस आई है। तो इसके अंदर पिकअप की समस्या है। पिकअप बहुत कम है और इंजन में वाइब्रेशन है। हाँ, बॉडी हमारी पूरी वाइब्रेशन कर रही है, मिसिंग है। तो किसी गैरेज पे इसका इंजन का काम हुआ था, उसके बाद में ये मिसिंग करना स्टार्ट हो गई। तो गाड़ी आई है हमारे पास में। तो आइए चेक करते हैं इसको। ये देखिए किस तरीके से इंजन हिल रहा है। तो सबसे पहले इसका हम साउंड सुनते हैं इंजन का। ये इंजन का साउंड बिल्कुल क्लियर है, क्योंकि ये पाइप खोलने से हमें ये अंदाज़ा हो जाता है कि हमारे हेड का अगर वाल लीकेज है या एयर चलने की दिक्कत है, हेड गैस्केट की दिक्कत है या टाइमिंग रोंग है। तो यहाँ से अलग टाइप का साउंड आता है, उससे हमें अंदाज़ा लग जाता है कि हमारे हेड का तो काम इसमें ओके है। तो इसमें इंजेक्टर का फॉल्ट लग रहा है, क्योंकि इसमें सिंगल सिम के इंजेक्टर आते हैं। तो ऐसे तो ये चेक नहीं होते जैसे हम स्विफ्ट के इंजेक्टर चेक कर लेते हैं सॉकेट निकाल निकाल के। सिंगल सिम इंजेक्टर कोई सी भी गाड़ी हो, भले 3 सिलेंडर हो या 4 सिलेंडर हो, गाड़ी सॉकेट निकालने पे बंद होगी। भले ही 557 इंजेक्टर है, 442 है, 706 है, 492, 496, 746, ये सारे इंजेक्टर हमें इसी तरीके से चेक करना पड़ेंगे। एक बेल्डिंग का तार लेना है पतला, और जो अंदर फैन असेंबली अप डाउन होती है, उस फैन असेंबली को पुश करना है, मतलब उसको रोकना है। देखिए 1 नंबर हमने पुश करा तो हमारा इंजेक्टर वाइब्रेशन करने लगा। तो ये 2 नंबर इंजेक्टर हमारा काम नहीं कर रहा है। ये 1 नंबर पे वाइब्रेशन आ रहा है, 2 को हम दबा रहे हैं तो इस पर कोई हमें अंदाज़ा भी लग रहा है कि हमारा फ़ैन अप डाउन नहीं हो रहा है, मतलब इसका स्ट्रोक बहुत ज़्यादा डाउन है। तो आइए इसका स्ट्रोक मिलाते हैं मशीन से और चेक करते हैं। उसके बाद ये हमारा 1 नंबर इंजेक्टर, ये बराबर 5 स्ट्रोक आ रहा है। 4-5 स्ट्रोक रहना चाहिए तो हमारा इंजेक्टर ओके है। सिंगल सिम इंजेक्टर का पूरा खेल स्टॉक से ही रहता है। रीडिंग भले ही थोड़ी बहुत कम ज़्यादा भी चल जाती है। ये हमने 3 नंबर इंजेक्टर लगाया। ये 3 नंबर इंजेक्टर का भी स्टॉक 5 है। अब जो इंजेक्टर हमारा काम नहीं कर रहा था गाड़ी के ऊपर, वो इंजेक्टर चेक करते हैं हम। 2 नंबर इंजेक्टर, ये स्टॉक हमारा सिर्फ 1 पॉइंट उठ रहा है, 1 आ रहा है। तो आइए इसका स्टॉक कैसे बढ़ाएं, कैसे सेट करना है। ये हमें सबसे पहले इसका ऊपर वाला सेंसर खोलना है। ये सेंसर खोलने के बाद में जो 1 रुपये वाला वाइसर रहता है, जो बड़ा वाइसर रहता है, इसको हमें अगर स्टॉक बढ़ाना है तो इस वाइसर को हमें थोड़ा सा मोटा करना है। इससे बिल्कुल प्रॉपर पता पड़ जाता है इस गेज से। एक डिजिटल गेज भी है हमारे पास में, लेकिन उससे वाइसर में 1-2 चक्कर हमें नोजल की सेटिंग करना पड़ती है, इससे एक बार में काम हो जाता है। ये 2 पॉइंट हमने वाइसर को बढ़ाया है। ये 2 पॉइंट बढ़ाने के बाद इंजेक्टर में लगाते हैं। अब इसका स्टॉक लेते हैं। 4-5 रहेगा तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये बिल्कुल परफेक्ट 5।
अब हम मशीन पे भी चेक नहीं करेंगे नोजल, सिर्फ डायरेक्ट गाड़ी के अंदर लगाएंगे। बिल्कुल परफेक्ट। तो 3 सिलेंडर इंजन है, उसमें एसी लगा था। पहले हमारा 2 नंबर के इंजेक्टर का जो फैन असेंबली दबाने पे बिल्कुल भी इंजन में वाइब्रेशन नहीं आ रहा था। जितना वाइब्रेशन ऑलरेडी था इतना ही था। अब जैसे 3 नंबर का दबाया उसमें वाइब्रेशन बढ़ा, 2 नंबर का दबाने पर भी वाइब्रेशन बढ़ रहा है। 1 नंबर पे भी बढ़ गया, मतलब हमारी गाड़ी ओके है।